नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैन मैकेनिक चैनल। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल के बारे में, यानी शॉर्ट फॉर्म में इसको TCM कहते हैं। ये आपकी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ये आपके ऑटोमेटिक मैनुअल ट्रांसमिशन में आता है, CVT में आता है, और आपके जितने भी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के वेरिएशन यानी वेरिएंट्स आते हैं उन सभी में TCM आपको मिलता है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि TCM आखिर है क्या। TCM जो है बेसिकली एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, या फिर आप उसको एक कंप्यूटर भी कह सकते हैं, जो आपके कई सारे सेंसर्स के साथ काम करता है। TCM जो है आपके कार के लगभग सभी, यानी ब्रेक सेंसर, ABS, ट्रांसमिशन सेंसर, इंजन सेंसर, आपके जो टेम्परेचर गेज है, इन सभी के साथ जो डेटा ये रिसीव करता है, उस हिसाब से ये जो आपका थ्रॉटल पोजीशन सेंसर यानी TP सेंसर जिसको कहते हैं, जो भी आपके सेंसर हैं, ये सभी चीज़ों सेंसर्स पे जो डेटा आता है उसके हिसाब से ये आपकी गाड़ी का गियर शिफ्ट करता है। तो बेसिकली एक कंप्यूटर है। अगर ये ख़राब होता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं ट्रांसमिशन के अंदर। अगर ये फॉल्टी होता है या ख़राब होता है तो कई तरह की प्रॉब्लम्स जो है, बेसिकली जो है गाड़ियों में 5 तरह की प्रॉब्लम जो है वो आती है कार में। सबसे पहला है शिफ्टिंग इशू। शिफ्टिंग इशू जैसे कि आप रिवर्स ले रहे हैं और रिवर्स लेने के बाद अगर आप फर्स्ट गियर डालते हैं या ड्राइव मोड में डालते हैं तो गाड़ी जो है एक गियर पे अटक जाती है, जो कि इसकी बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। इसका गियर जो है अटक जाता है और चेंज नहीं होता है। फिर आपको गाड़ी टो करानी पड़ती है, या फिर बहुत ही लेट यानी 2-3 बार जब आप ट्राई करते हैं तब जाके कहीं जो है आपका गियर शिफ्ट होता है। तो सबसे पहला है कि शिफ्टिंग इशू आपको मिलेगी। आपका गाड़ी जो है किसी एक गियर पे स्टक हो जाएगी, फिर आसानी से वो गियर चेंज नहीं होता है स्लो रिस्पॉन्स। सपोज मान लीजिए कि आप हाईवे पे चल रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा तेज़ एक्सीलरेट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन क्या होता है कि यहाँ पे आप फर्स्ट गियर, कई बार क्या होता है कि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मैनुअल का भी ऑप्शन जो है मिलता है, और ज़्यादातर लोग उसको ऑटोमेटिक पे ही रहने देते हैं। जब आप ड्राइव पे शिफ्ट करते हैं, जब एक्सीलेटर लेते हैं, आप एक्सीलेटर प्रेस करते हैं, तो इसको ऑटोमेटिकली गियर चेंज करना चाहिए, जो कि ये नहीं करता है। सबसे पहले क्या होता है कि गाड़ी फर्स्ट गियर पे रहती है, जब आप एक्सीलेटर लेते हैं तो एक टाइम पे आपको लगेगा कि गियर जो है वो चेंज नहीं हो रहे हैं। तब आप जैसे एक्सीलेटर स्लो करेंगे तभी ये गियर को चेंज कर देगा। तब जब आप दोबारा एक्सीलेटर लेंगे तो गाड़ी का जो पिकअप है वो आपको मिलेगा। फिर आप सेकंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ में जाने में ये शिफ्टिंग की प्रॉब्लम यानी बहुत स्लो रिस्पॉन्स करेगा। सपोज मान लीजिए आप रिवर्स गाड़ी ले रहे हैं, रिवर्स लेने के बाद अगर आप फर्स्ट गियर लेते हैं तो गियर तो एंगेज हो जाते हैं, लेकिन रिस्पॉन्स यानी जो व्हील्स पे आपको रिस्पॉन्स मिलना चाहिए वो आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। तीसरा है कि आपकी गाड़ी का जो है स्लिप करेगा, गियर स्लिप होते हैं, स्लिपिंग की प्रॉब्लम आएगी। स्लिपिंग की प्रॉब्लम मैनुअली भी आती है और जो है इलेक्ट्रॉनिक के थ्रू भी आती है, क्योंकि अगर आपकी कार का जो TCM है, अगर वो सेंसर्स की रीडिंग, आपके जो गियर ऑयल टेम्परेचर सेंसर है, लगभग जितने भी सेंसर हैं, अगर उनकी वो रीडिंग नहीं ले पाएगा तब जो है यहाँ पर गियर स्लिपिंग की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी। और गियर स्लिपिंग की प्रॉब्लम जो ऑटोमेटिक में है वो मैनुअली भी आती है, यानी जो पार्ट्स ख़राब होते हैं, जैसे टॉर्क कन्वर्टर अगर ख़राब होता है, या फ्लूइड लीक होती है, या लो ऑयल पे गाड़ी चलती है यानी लो ट्रांसमिशन ऑयल पे चलती है, तो आपका यहाँ पे स्लिपिंग प्रॉब्लम आता है। ट्रांसमिशन जब ओवर हीट होते हैं तब आपको यहाँ पे स्लिपिंग की प्रॉब्लम जो है मिलती है। लेकिन बेसिकली ये प्रॉब्लम इतनी आसानी से नहीं आती है, तो क्योंकि जब TCM यानी जो आपका ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल अगर ख़राब होता है तो कई सारी प्रॉब्लम्स को लेकर आता है। कभी कुछ प्रॉब्लम आएगी, कभी कुछ प्रॉब्लम होंगी, इस तरह छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो है वो गाड़ी में कंटिन्यू आती रहती हैं। और चौथा है ट्रांसमिशन की लाइट, यानी जो आपकी गाड़ी में जो MID है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, उसमें ट्रांसमिशन की लाइट ऑन हो जाएगी। आपका ट्रांसमिशन काम करता रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, स्लो चाहे जैसे भी काम करे लेकिन वो करता रहेगा, लेकिन ट्रांसमिशन की लाइट जो है वो ऑन हो जाएगी। इसके कई कारण हो सकते हैं, या फिर किसी कपलर ढीला हो, कार्बन की वजह से भी ऑन हो जाती है, या फिर कंट्रोल मॉड्यूल के अंदर अगर कोई फॉल्ट होगा, या कोई IC जली होगी, या फिर सोल्डिंग जो भी होगी IC की अगर लूज़ होगी तो भी TCM की लाइट जो है, ट्रांसमिशन की लाइट आपके MID में शो करेगी। और ये लाइट जो है, जब तक आप सही जो एक्चुअल ट्रांसमिशन मॉड्यूल
परफेक्ट काम कर रहा होगा, सिर्फ उसी के लगाने पर ये ट्रांसमिशन जो लाइट होती है तभी जाती है। और जब कोई ट्रांसमिशन कंटिन्यू प्रॉपरली काम कर रहा होता है फिर भी लाइट ऑन होती है, तब यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम ये होता है कि ट्रांसमिशन कभी भी फेल हो सकता है। सपोज मान लीजिए कि आपके कंट्रोल मॉड्यूल के अंदर कोई अगर प्रॉब्लम होगी और आप कार चला रहे हैं और सडनली आपका ट्रांसमिशन यानी TCM फेल हो जाता है या फॉल्ट के कारण कुछ भी उसमें प्रॉब्लम आती है, तो आपकी गाड़ी जो है किसी भी जिस गियर पे खड़ी होगी, मान लीजिए चौथे है या पाँचवें गियर पे है, अगर वो उस गियर पर लॉक हो जाती है तब गाड़ी को उसकी जगह से हिलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो अगर इस तरह की लाइट आपकी गाड़ी में आती है तो आप जल्दी से जल्दी जो है अपने नज़दीकी मैकेनिक से दिखाएं कि ट्रांसमिशन का प्रॉब्लम है कि आपके कंट्रोल मॉड्यूल का प्रॉब्लम है। और पांचवा है कि TCM अगर फॉल्टी होता है तो रैंडमली ये गियर चेंज कर देता है। सपोज मान लीजिए आप फर्स्ट पे हैं तो सेकंड पे शिफ्ट ना करके कहीं ये न्यूट्रल भी हो जाता है। कई बार क्या होता है कि ये रिवर्स ले लेता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम जो है TCM के कारण आती हैं। गियर रैंडमली चेंज हो रहे हैं, सपोज मान लीजिए आप हाईवे पे एक्सीलेट कर रहे हैं या फिर ओवरटेक कर रहे हैं, तो उस वक्त आपको गियर चेंज की ज़रूरत पड़ती है। जब आप गियर चेंज करते हैं कि आप ओवरटेक कर सकते हैं। यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो जाती है कि जब रैंडमली ये शिफ्ट करता है, सपोज मान लीजिए आपको तीसरे से चौथे पे जाना है और ये तीसरे से दूसरे पर शिफ्ट कर देता है, तो इससे क्या होता है कि गाड़ी की स्पीड बढ़ती नहीं उल्टा घट जाती है और उसका लोड जो है इंजन के ऊपर भी पड़ता है, जिससे कि कई बार क्या होता है कि इंजन की जो साउंड है वो आपको तुरंत फील होती है, क्योंकि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आप मैनुअली कंट्रोल नहीं कर रहे होते हैं, वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल होता है। अगर उसमें कोई भी फॉल्ट आता है, मेजर फॉल्ट आता है या फिर गियर रैंडमली चेंज हो रहे हैं, रैंडमली अगर चेंज हो रहे हैं, कहीं भी चेंज हो रहा है, सपोज मान लीजिए कि आपको स्लो करना है और गाड़ी को थर्ड से सेकंड पे आना चाहिए और वो थर्ड से फोर्थ पे शिफ्ट हो रहा है, तो ये आपके ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम है। क्योंकि अगर ये हाई स्पीड में अगर इस तरह की रैंडमली शिफ्ट करता है तो इससे आपका ट्रांसमिशन डैमेज हो सकता है। फिर इसी के साथ ही साथ आपकी इंजन में डैमेज होने के चांसेस जो हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्योंकि प्रॉब्लम क्या होती है कि जब इंजन हायर स्पीड में होता है तो इंजन के अंदर बहुत सारे पार्ट जो हैं ऑयल प्रेशर पर चलते हैं, और जब वो पूरे ऑयल प्रेशर पे होते हैं तो वो हार्ड होते हैं, जिससे कि वाल्व ज़्यादा खुले। और जब ये सडनली इंजन की स्पीड को कम करता है, लेकिन क्या होता है कि वो जो ऑयल बेसिस हाइड्रोलिक्स होते हैं गाड़ी में वो उस वक्त भी हार्ड होते हैं, यानी वाल्व प्रॉपर पूरे बंद नहीं हो पाते हैं, जिससे कि वाल्व और पिस्टन के टकराने के चांसेस यहाँ पे बहुत ज़्यादा होते हैं, जिससे कि ट्रांसमिशन की ये प्रॉब्लम अगर आपने इग्नोर की तो इससे क्या होगा कि आपकी कार के इंजन में मेजर प्रॉब्लम आ सकती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।